Hello and welcome to all of you. In today's lecture, we will see different activities revolving around trade. Means जब हम किसी तरह की buying, selling और exchange of goods and services अगर हम कर रहे हैं, हम किसी तरीके का गुड्स या फिर प्रोडक्ट्स हम परचेज कर रहे हैं, उसको सेल कर रहे हैं या फिर एक्सचेंज अगर कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ बाकी के बहुत सारे एक्टिविटीज़ होते हैं जो इसके साथ ही रन होते हैं और जिनके हमें हेल्प, क्योंकि बिना अदर एक्टिविटीज़ के हम हमारा बिजनेस या फिर हमारे जो ट्रेड है हम इसको सक्सेसफुल नहीं कर सकते। तो ऐसे देखते हैं कि ऐसे कौन कौन से एक्टिविटीज़ है जो ट्रेड से जुड़े हुए हैं। फर्स्ट activities transport. It is the process of carrying the goods and person from one place to other. It assists trade by moving goods from the place of its production to location where they are to be sold for consumptions. सबसे मेन बात हम देखते हैं कि ट्रांसपोर्ट, अब जैसे हमने देखा है बहुत सारे हिंड्रेंसेस है, हिंड्रेंसेस तो उसमें का एक हिंड्रेंस है हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस। हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस में आप देख सकते हैं कि वो अगर प्रोडक्ट अगर बहुत दूर होगा तो हमारे तक पहुंच नहीं सकता, तो मतलब इफ इट इज अवे फ्रॉम consumer, then this trade will not be happen, and hence to avoid such interruptions the transport system removes the hindrance of place. Means it helps to complete the trade, means it assists the trade by moving goods from one place of its production to locations where they are to be sold for consumption. Transportation मतलब ये transportation facility हमें देते हैं manufacturer या फिर producer to transport the goods whatever produced by them and from the site of production these are sold to the these are transported or moves to where they are going to be कंजम्पशन, जहाँ पे उसका यूज होने वाला है वहाँ तक उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है। नाउ वी विल सी द टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट। देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, लैंड, वाटर एंड एयर। द ट्रांसपोर्टेशन व्हाट विच आर हैपन और विच आर ऑकर्ड ऑन लैंड, देयर आर टू अदर ऑप्शंस सच एज रोड ट्रांसपोर्ट, रेलवे ट्रांसपोर्ट। इफ transportation occurred by the water or through water, there are river, sea as well as canal transports. Then in air, there are the so many of airlines or airways through which the goods may be transported from the site of production to the site of consumption. So these are the different ways of the transportation, and these are mostly used to avoid the hindrance of place. Next activity है वो है warehousing. Warehousing means its storage which are used for the storage. Next we will in warehousing these are helps to remove the hindrance of time. As we have earlier discussed about the time frame, means the hindrance of the time. If consumer wants the product within 2 to 3 days, and if that producers is situated in other state, then in that case it is too much difficult to transport that goods from one state to another state within 2 to 3 days.
to avoid such condition, warehouse facility should be provided, so that if warehouses are available in all state, then what may happen? Easily, if I am ordering a good from UP and I am in Maharashtra, then it is not possible to transport that good from UP to Maharashtra within 2 to 3 days. And if the industry provides the facility of warehouse in Maharashtra as well as in all state, if I have to purchase that goods and if I order it, then from Maharashtra warehouse it is easy to transport that good to me within 2 to 3 days, and in that way that hindrance may be avoided. There are 3 types of warehouses: private, public and next hindrance or next activity hai banking. It avoids the hindrances of the finance by banking. We have seen total 7 hindrances for commerce, but one hindrance can be added, that is the finance. This means whenever if my business running smoothly and if the demand of my product increases or increasing, in that case definitely I have to fulfill the demand of the consumers, and at that time definitely I will try to extend my business so that I have to fulfill or so that I fulfill the demand of consumers. That's why. But in that case, most of the owners cannot fulfill the requirement of finance by themselves. वो खुद उनकी फाइनेंस की जो जरूरत होती है, जो लागत होती है, वो उनके पास उतनी नहीं होने के कारण उनका बिजनेस एक्सटेंड नहीं कर सकते. एंड इन सेम केस, अब सपोज उनको अगर बिजनेस एक्सटेंड करना है तो देन दे कैन गो फॉर द फाइनेंस फैसिलिटीज प्रोवाइडेड बाय द बैंक. ओके, सो दैट फाइनेंस कैन बी रेज फ्रॉम ओन रिसोर्सेस, कमर्शियल बैंक, शेयर्स, डिनेचर्स, देन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट, ट्रेड क्रेडिटर्स. तो यहाँ से वो उनकी जो फाइनेंस की फुलफिलमेंट है वो वहाँ पे पूरी करने की कोशिश करते हैं. सो वी विल सी व्हाट आर द डिफरेंट फैसिलिटीज और सर्विसेज प्रोवाइड बाय द बैंक. इट प्रोवाइड्स द लोन एंड एडवांसेस फॉर द परचेसेस ऑफ रॉ मटेरियल एंड मशीनरीज एज वेल एज रॉ मटेरियल परचेस करने के लिए ये लोन एज वेल एज एडवांसेस देते हैं. दैट देन they also provides overdraft facilities. They provides overdraft facility. Then they allow the facilities of discounting of bills. Bills पे discount देने की भी facility वो हमें provide कर सकते हैं. Then they also provide foreign exchange की भी facility वो हमें देते हैं. तो इस तरीके से बैंकिंग हमें जो हमारा हिंड्रेंस है, हिंड्रेंस ऑफ द फाइनेंस, उसको अवॉइड या फिर उसको ओवरकम करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होती है. नेक्स्ट हिंड्रेंस है सॉरी नेक्स्ट एक्टिविटीज है वो है इंश्योरेंस. देर आर द सो मेनी ऑफ रिस्क सच एज द फायर, एक्सीडेंट, थेफ्ट, स्टॉर्म, फ्लूड, अर्थक्वेक, प्राइस रिडक्शन, चेंजेस इन डिमांड, सप्लाई कंडीशन, स्ट्राइक्स, लॉकआउट एंड पिल्फरेज. ऐसे बहुत जितने भी हुए हैं रिस्क, अगर वैसे रिस्क अगर आ रही है तो यू शुड गो फॉर इंश्योरेंस. इट्स इंश्योरेंस एंड दैट इंश्योरेंस अवॉइड द रिस्क ऑफ लॉस एज वेल एज रिस्क
ऑफ व्हाट वी कैन से थेफ्ट, यहाँ पे किसी तरीके की चोरी नहीं हो सकती है, रिस्क ऑफ फायर, रिस्क ऑफ एक्सीडेंट, रिस्क ऑफ फ्लूड, रिस्क ऑफ अर्थक्वेक। अगर कोई प्रोडक्ट अगर आप या फिर गुड्स अगर आप शिपिंग से अगर बेच रहे हैं और वो अगर सपोज शिपिंग के दरमियान अगर कहीं से खो जाता है तो एंड इफ दैट प्रोडक्ट इज इंश्योर्ड वन देन इन दैट सेम केस द इंश्योरेंस कंपनी शुड हैव टू पे कंप्लीट पेमेंट ऑफ द प्रोडक्ट। जितना भी कॉस्ट उस प्रोडक्ट की थी उसका टोटल कॉस्ट इंश्योरेंस कंपनी पे करती है। इफ अगर उस प्रोडक्ट जल जाता है, उसका एक्सीडेंट हो जाता है, मतलब गायब हो जाता है, थेफ्ट हो जाता है, स्टॉर्म हो जाता है, फ्लूड हो जाता है, अर्थक्वेक हो जाता है, ऐसे बहुत सारे चीजें अगर उसके साथ अगर होते हैं तो हम उसका इंश्योरेंस करके उसको हम सेफ एंड सिक्योर कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं अलग अलग इंश्योरेंस के टाइप्स की, तो इसमें आता है जनरल इंश्योरेंस, मराइन इंश्योरेंस, फायर इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस, तो ऐसे अलग अलग इसके टाइप्स होते हैं। नेक्स्ट है पैकेजिंग। वी नो इफ पैकेजिंग इज गुड देन देर इज अ नो रिस्क ऑफ डैमेज और स्पॉइलेज। व्हेनेवर मैन्युफैक्चरर और प्रोड्यूसर सेंड्स द गुड्स फ्रॉम कुरियर ऑफ फ्रॉम देम टू द साइट ऑफ कंज्यूमर बाय मीन्स ऑफ कुरियर और बाय मीन्स ऑफ एनी अदर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन एट द सेम टाइम इफ दे आर सेफली एंड सिक्योरली पैक्ड देन द चांसेस ऑफ स्पॉइलेज एज वेल एज डैमेज इज वेरी लेस बिकॉज ड्यूरिंग कुरियर फैसिलिटी और ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन देर आर मोर चांसेस ऑफ मिसहैंडलिंग एंड ड्यू टू mishandling there are more chances of spoilage as well as damage and if these products are well and safely packed then this hindrance that is the hindrance of the spoilage as well as damage can be avoided by means of a good and safe packaging of that goods. Functions of packaging: protect the product, communicate symbolically. Packaging होने के बाद उस box पे आपको कुछ symbols आपको देखेंगे, तो symbol के वजह से symbol से ही वो communicate कर सकता है कि इसको कैसे उठाना है वगैरह वगैरह वगैरह, इसको कहाँ पे कौन सी साइड पे रखना है, ये सभी चीज़ें आपको symbolically वहाँ पे मिलेंगे. Provide कस्टमर कन्वीनियंस कस्टमर के कन्वीनियंस के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है. देन प्रमोट द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को प्रमोट भी करता है, उसकी ऐड भी करता है. ओके, तो दीज आर द डिफरेंट फंक्शंस ऑफ पैकेजिंग. एंड लास्ट वन एक्टिविटी है वो है एडवर्टाइजिंग एंड पब्लिसिटी. इफ आई एम एंगेज If I am a producer and if I am engage myself in the production of the good quality of the product and I am selling that same goods on a very reasonable price, but if consumers whatever they want or I have the goods whatever they want, उनको जो चीज़ें चाहिए वही चीज़ें मैं मैन्युफैक्चर कर रही हूँ और वो वेरी मतलब वो बहुत अच्छे क्वालिटी की मैं चीज़ें मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, बट कंज्यूमर को उस चीज़ों के बारे में या फिर उस प्रोडक्ट के बारे में जो मैं मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ उनके बारे में अगर उनको पता ही ना हो तो
डेफिनेटली दे विल नेवर कम्स टू मी टू बाय दैट गुड्स एंड डेफिनेटली मैं कितना भी अच्छे प्रोडक्ट बनाऊंगा अच्छे क्वालिटी के एंड मैं उसको कम से कम रेट में अगर मैं बेचूंगा बेचने के लिए तैयार भी रहूंगा लेकिन मेरे पास बायर्स नहीं होंगे क्यों बिकॉज जो कंज्यूमर है उनको मेरे प्रोडक्ट की आइडिया ही नहीं है कि मेरा भी एक प्रोडक्ट मार्केट में है और मैं भी उसको सेल करना चाहता हूँ और एक कम से कम रेट में मैं उसको सेल करना चाहता हूँ और एक अच्छे क्वालिटी का वो प्रोडक्ट है। इन सेम केस मुझे उसकी आइडिया कंज्यूमर को सबसे पहले देना है कि मेरा भी एक प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है एंड टू अवॉइड्स द हिंड्रेंस ऑफ द नॉलेज एडवर्टाइजिंग एंड पब्लिसिटी इज डन एंड इफ आई गोज फॉर एडवर्टाइज माई प्रोडक्ट एज वेल एज पब्लिसिटी ऑफ माई प्रोडक्ट बाय मीन्स ऑफ टेलीविजन बाय मीन्स ऑफ न्यूज़पेपर बाय मीन्स ऑफ रेडियो देन डेफिनेटली कंज्यूमर्स विल गेट आइडिया अबाउट क्वालिटी ऑफ माई प्रोडक्ट एज वेल एज इट्स रेट एंड डेफिनेटली दे विल ट्राई टू अप्रोच मी टू बाय द सेम गुड्स वॉट एवर मैन्युफैक्चर्ड बाय मी एंड बाय यूजिंग दिस एक्टिविटी आई विल एबल टू सेल द गुड क्वालिटी प्रोडक्ट एट अ रीजनेबल प्राइस टू द कंज्यूमर मीन्स बाय यूजिंग दिस एडवर्टाइजिंग एंड पब्लिसिटी आई एम एबल टू फाइंड आउट द मोर कंज्यूमर्स टू परचेस द गुड्स वॉट एवर प्रोड्यूस बाय मी ओके सो दिस ऑल आर अबाउट द डिफरेंट एक्टिविटीज विच आर रिवॉल्व अराउंड द ट्रेड ट्रेड के साथ ही साथ ये अलग अलग एक्टिविटीज़ है जो ट्रेड के आजू बाजू में ही चलती होती है और बिना ये एक्टिविटीज़ के हम कोई भी ट्रेड अच्छी तरीके से या फिर सफलतापूर्वक हम उसे पूरा नहीं कर सकते सो अगर हम कोई ट्रेड कर रहे हैं या हम कोई बिजनेस अगर कर रहे हैं तो हमें ये सारी जो एक्टिविटीज़ है इन पर ध्यान रखना है और इनके साथ ही हमें हमारी जो ट्रेडिंग है वो कंप्लीट करना है मतलब ये हमें हेल्प करती है हमारा ट्रेड कंप्लीट करने के लिए तो इसमें कौन कौन से एक्टिविटीज़ है थोड़ा उसके नाम हम एक बार देख लेंगे इसमें आता है ट्रांसपोर्ट वेयर हाउसिंग बैंकिंग इंश्योरेंस पैकेजिंग एडवर्टाइजिंग एंड पब्लिसिटी सो माय डियर स्टूडेंट्स इस पे बहुत बार एग्जाम में 3 मार्क का क्वेश्चन आता है एंड लिस्ट ऑल द एक्टिविटीज रिवॉल्विंग अराउंड द ट्रेड एंड एक्सप्लेन एनी टू एज वेल एज दे प्रोवाइड्स द एक्टिविटीज नेम्स एंड दे आस्क टू एक्सप्लेन इट ओके सो सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर और कैन बी आस्क बाय MSBTE ओके सो इफ यू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग दिस टॉपिक यू मे आस्क मी थैंक यू